फ्रेंड्स, आज हम करेंगे पोट्रोनिक्स यूएसबी टाइप सी केबल की अनबॉक्सिंग। एंड ये लीड मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगवाई है और आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, आपको सारी बताएंगे। और जो इस चैनल पे नए आए हैं वो इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू गाइस। अब करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। दोस्तों, आज हम करेंगे इस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग जो मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगवाया है। और ये प्रोडक्ट हमने निकाला है, इसके साथ स्लिप मिली है और प्रोडक्ट की क्वालिटी तो वैसे अच्छी लग रही है हमें। तो अब लीड निकाल के देखते हैं ये चार्जिंग लीड कैसी है। वैसे तो प्रोडक्ट बाहर से तो अच्छा लग रहा है। रुको, इसको ना कटर से कट करते हैं, ऐसे ना फट ना जाए कागज़। हाँ दोस्तों, ये है हमारी लीड। और अब इसको निकाल के देखते हैं इसको अनबॉक्सिंग। लीड तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की लग रही है हमें और काफ़ी लंबी लीड है, काफ़ी बढ़िया लीड लग रही है। इसके साथ 3 पोर्ट है, एक यूएसबी टाइप सी पोर्ट है, एक यूएसबी पोर्ट है और एक आईफोन। और ये चार्जर के साथ कनेक्ट किया हमने। तो अब हम अपना फ़ोन के साथ कनेक्ट करेंगे टाइप सी एंड देन हम देखेंगे कि ये कैसे वर्क करती है। और ये हमने लगाया है चार्जर के साथ, तो टाइप सी तो काफ़ी बढ़िया करती है और पावर बैंक भी इसने बहुत जल्दी कर दिया। तो लीड की क्वालिटी तो ओवरऑल मुझे बहुत बढ़िया लगी और इसकी फिनिशिंग भी बहुत अच्छी है। और मुझे ओवरऑल इसकी लीड की क्वालिटी बहुत अच्छी लगी है। दोस्तों, अगर आपने भी ये प्रोडक्ट लेना है तो फ्लिपकार्ट में ले लीजिए। मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगा, तो आप उस लिंक पे जाके आप बाय कर सकते हैं। चलो ठीक है, थैंक यू गाइस। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड लाइक माय वीडियो।